हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज मैं बात करने वाला हूं कि अगर आपके भी फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम आता है, बहुत कम साउंड रहता है, आप भी सोचते हैं भाई मेरे फ़ोन में किसी भी गाने को सुनते हैं, अगर फिल्म को वगैरह देखते हैं, सोचते हैं कि मेरे फ़ोन में आवाज़ ही नहीं है तो क्या करें। जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना पड़ेगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल में पहली बार है तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारा आने वाला नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। यहाँ से वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ से शेयर पर टच करके फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा ताकि जो आपके दोस्त लोग भी होंगे वो भी इस ट्रिक की मदद से अपने फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। और यहाँ से शेयर पर टच करके फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। यहाँ से प्यारा सा कॉमेंट कर देना है वॉल्यूम बूस्टर लिख कर, ओके, ताकि मैं देख सकूँ आप सब में से किस किस ने इसका यूज किया है। वॉल्यूम बूस्टर लिखकर यहाँ से कमेंट कर देना, ओके। चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे होगा। तो सिंपली अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पर आना, ओके। प्ले स्टोर पर आने के बाद थोड़ा वेट करना है, सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। वो देख सकते हैं वॉल्यूम बूस्टर लिख के सर्च करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा फ्यूचर आपको मिल रहा है। देख सकते हैं बहुत सारा फ्यूचर वॉल्यूम बूस्टर के बारे में दे रहा है, देख सकते हैं। सिंपली इसमें से एक को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना। देख सकते हैं मेरे फ़ोन में इंस्टॉल है, इसको देख सकते हैं। यहाँ से आप 200% तक आवाज़ को बढ़ा सकते हो, ओके। तो चलिए मैं इसको दिखाता हूँ, इसका रेटिंग वगैरह भी दिखाता हूँ। रेटिंग भी देख सकते हैं 3+ है, डाउनलोड भी 5 मिलियन प्लस है, ओके। देख सकते हैं कमेंट वगैरह पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं, ओके। अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिएगा, फ्री का ऐप से कोई पैसा वगैरह नहीं लगता है इसको डाउनलोड करने में, ओके। तो यहाँ पर से मैं इसको चलिए ओपन करके दिखाता हूँ, ओके। ओपन करने के बाद थोड़ा वेट करना है, इस प्रकार से होगा आपके भी फ़ोन में। आप लोग भी परमिशन वगैरह दे दीजिएगा। यहाँ से परमिशन देने के बाद अलाउ कर देना है, ओके। यहाँ से म्यूट कर सकते हैं, यहाँ से 30% तक बढ़ा सकते हैं, यहाँ से 60%, 100%, 125, यहाँ से सिंपली 175 के बाद 200 पर जा सकते हैं। 200 पर नहीं जाइएगा ताकि आपके फ़ोन के स्पीकर का फटने का 100% चांस रहता है, ओके। ज़्यादा से ज़्यादा 150 पे जाके यहाँ तक रह जाइएगा आप लोग भी। यहाँ से सेटिंग वगैरह भी देखना चाहते हैं तो सेटिंग वगैरह भी देख सकते हैं। सेटिंग में जाके यहाँ से परमिशन वगैरह को अलाउ कर देना है। मेरे फ़ोन में पहले से अलाउ है, ओके। इसी ट्रिक की मदद से आप लोग भी अपने फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। देख सकते हैं इसी प्रकार से किसी भी गाना को बजाकर आप चेक कर सकते हैं यहाँ से, ओके, कि आपके फ़ोन का साउंड प्रॉब्लम ठीक हुआ या नहीं। देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग भी इस ट्रिक की मदद से सीख लिए होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में इस ट्रिक की मदद से आप लोग भी सीख लिए होंगे, मैं उम्मीद कर रहा हूँ। यहाँ से भी आप बढ़ा सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ से भी बढ़ाने वाला सिस्टम है, देख सकते हैं बहुत सारा फ्यूचर है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग भी सीख लिए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।